यह मौसम भी बड़ा अजीब है, जब देखो बदलते रहता है। आंधी बारिश की तो बात ही मत कीजिए। मौसम बदला नहीं कि आंधी बारिश ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। बेमौसम आंधी और बेमौसम बारिश, ये दोनों मिलकर नामालूम कितनों को तबाह और बर्बाद कर देती हैं। अब कल देर शाम आई इस बेमौसम आंधी बारिश ने कितने किसानों को तबाह और बर्बाद किया, इसकी कोई गिनती नहीं। खेतों में मक्के की फसल लहरा रही थी, किसान खुश थे, तरह तरह के सपने भी देख रहे थे। फसल कटेगी, पैसा आएगा, घर बनाएंगे और बच्चों के लिए कपड़े खरीदेंगे। लेकिन रुकिए, ये तो सपने थे और सपने ही रह गए। इस बेमौसम आंधी और बारिश ने किसानों के सारे सपनों को चूर चूर कर दिया। इतना ही नहीं, कितने किसानों को तो इस अजीब मौसम ने कर्जदार भी बना दिया। अब इन किसानों के सामने न सिर्फ अपने जीवन यापन की समस्या आ खड़ी हुई है, बल्कि महाजनों का कर्ज भी उनके सामने मुंह बाए खड़ा है। चलिए हम आपको इन पीड़ित किसानों में से कुछ के पास लिए चलते हैं। कटिहार के मनसाई में सैकड़ों नहीं हजारों एकड़ फसल बर्बाद हो चुकी है। किसानों का रो रो कर बुरा हाल है। सबसे पहले सुनते हैं मनसाई के इस किसानों का दर्द। अभी हम मनसाही प्रखंड के चितोरिया पंचायत में हैं। जैसा कि विदित है कि मनसाही प्रखंड जो है, यहाँ के लोग 80% कृषि पर अपने आप को आश्रित रखे हुए हैं। खास करके चितोरिया पंचायत जो है, यहाँ के लोग 100% 100 में 100% लोग कृषि पर ही आधारित हैं। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा सब्जी और मक्के की खेती होती है। कहा जाता है कि चितोरिया की जो सब्जी की खेती है वह कटिहार के अलावे बंगाल, यहाँ तक कि पड़ोसी देश नेपाल के भी थाली में नजर आती है। इधर कुछ वर्षों से यहाँ पर मक्के की खेती काफ़ी अधिक मात्रा में की जा रही है, काफ़ी भूभाग पर किया जा रहा है। मगर बीती रात, ईद की रात को जो आंधी और तूफान आया, जिससे यहाँ हजारों एकड़ में फैली मक्के की फसल पूरी बर्बाद हो गई। आलू तो बर्बाद हुआ है और मक्के का भी खेत बर्बाद हो चुका है। मक्के मेरे सामने आप देख सकते हैं कि पूर्ण रूप में सो गया है। किसान मेरे साथ में है, अभी इनसे जानना चाहेंगे मक्के की स्थिति को लेकर के। मेरे साथ स्थानीय समाज सेवी और जो किसान भी हैं उनसे बात करते इसके संबंध में। क्या स्थिति है? देखिए, स्थिति तो बहुत भयावह है पत्रकार महोदय। आप अभी वर्तमान जगह में आप देख रहे हैं कि पूरा मकई सूख गया है। समझिए कि किसान का ये हत्या हो गया है। ये जगह है कटिहार जिला के मनसाई प्रखंड पंचायत चितोरिया में। आप जानते हैं यहाँ से 90% लोग कृषि से अपना भरण पोषण करता है। आज से 4-5 महीना पहले बाढ़ आया था, बाढ़ में सबका धान डूब गया। हम एक चीज़ और बता देते हैं, चितोरिया का लोग का 2 ही फसल होता है, एक धान एक मकई। बाढ़ में धान डूब गया और वहाँ से लोग कर्जा अभियान करके मकई लगाया, किसी ढंग से हम लोग भरण पोषण करेंगे। फिर कल रात में आंधी तूफान बारिश के कारण हजारों एकड़ मकई, आलू पूरा क्षति हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमारे साथ किसान भी है। मकई पूरा एकदम बर्बाद हो चुका है। हमारा चितोरिया का किसान आत्महत्या करने के लिए लोग तैयार है। क्या चाह रहे हैं? हम ये चाह रहे हैं खास करके बिहार सरकार से, खास करके कृषि मंत्री आदरणीय रामकृपाल यादव जी से, जिला प्रशासन से मांग करना चाहते हैं कि किसान को प्रत्येक एकड़ पे कम से कम 1 लाख का मांग करते हैं, उनको दिया जाए। अगर नहीं दिया जाता है तो पूरा किसान रोड पे आ जाएगा, आत्महत्या करने पे मजबूर हो जाएगा। अभी मेरे साथ एक और किसान है, उनसे जानना चाहेंगे। बुजुर्ग किसान है, क्या स्थिति है अभी? स्थिति सर हम लोगों का बहुत ख़राब है, बहुत ख़राब है स्थिति। हम लोग कैसे बाल बच्चे को पालेंगे, यही बहुत हम लोगों का जुल्म हो गया। हम कैसे क्या करेंगे, साल भर का खेती है, इसी तरह हम लोग गुजर बसर कर रहे थे। आगे का आशा था हम लोगों को, वो आशा जो है ख़त्म हो चुका। और हम लोगों का ऋण कर्जा जो इतना उजड़ा गए, हम लोग खेती किए, 10 पैसा का भी भरोसा नहीं है। अब हम लोग कैसे जिएंगे? यानी कि स्थिति काफी खराब, बहुत खराब। तभी आपने देखा किसानों ने बताया कि वे कर्ज लेकर के किसी तरीके से खेती किए थे और कुछ महीने पहले, 4-5 महीना पहले बाढ़ आई थी। इनका बाढ़ में धान नुकसान हो गया था। किसी तरीका से ये खड़े हुए, ऋण कर्ज लेकर के मक्के की खेती किए। इससे लोग अपना खुशहाल जीवन चाहते थे। अचानक ये जो रात को बारिश और तेज आंधी आई, उसमें सब कुछ बर्बाद हो गया। अब देखते हैं कि किसान की इन समस्याओं को सरकार किस रूप में लेती है। मैं अनिल कुमार सिंह, KBC न्यूज के लिए मनसाही से। अब आपको लिए चलते हैं कोढ़ा के किसान के पास। कितने बीघा का प्लॉट था ये? यहाँ 4 एकड़ है, 2 एकड़ हाट में वहाँ भी क्षति हुआ है। और पूरे पंचायत में जो है कि बड़े पैमाने पर क्षति हुआ है। पूरे प्रखंड में जिस तरह से सुनने में आ रहा है कि हजारों एकड़ से अधिक क्षति हुआ है, जो कि मरहमात है किसान। और पूरे कटिहार जिला में यह आपदा जो हुआ है चक्रवर्तीय तूफान से, जो रात में आया है, जो कि बड़ी तादाद में जो है कि
हम लोग बोल भी नहीं सक रहे हैं कि जिस तरह से हम लोग का क्षति हुआ है। किसान महत है और हम लोग ऋण कर्ज करके किसान खेती करता है, जिस तरह से ये कमर तोड़ दिया है। कितना खेत में मकई लगाए थे? 4 एकड़। 2.5 एकड़ में ये तो पूरा देखते हैं सो गया है मकई। अब कैसे क्या कीजिएगा? सरकार से क्या चाहते हैं? मुआवजा चाहते हैं। लगे हाथ हम आपको कुर्सेला के किसानों का भी दर्द सुना देते हैं। कितना खेत है और कितना का क्षति हो गया? अभी लगभग 1-1.5 बीघा जमीन है मेरे पास। 1.5 बीघा में टोटल मकई मेरा गिर ही गया। हाँ। बचा कुछ नहीं है। हम कर्ज ले करके खेती कृषि का काम कर रहे हैं। मतलब खेती ही आपका जीवन यापन है? जीवन इसी से मेरा जो है कि यही खेती है, दूसरा कोई उपाय नहीं है। कुछ नहीं। नहीं 10 कट्ठा खेत है और लगभग 50,000 का क्षति हो गया है। कितना मतलब कठिनाई से? तो गया थे कर्ज लेकर के खेती किए हैं। कर्ज लेके खेती की है। क्या मांग करते हैं प्रशासन? हम सोच रहे हैं प्रशासन से कुछ मिल जाए तो हम लोग को कुछ राहत हो। कर्ज लेकर के गिरवी लेकर के खेती किए हैं। 1 बीघा 5 कट्ठा खेत है। हाँ। सारा एकदम सब गिर गया अंदर। कुछ नहीं बचा? कुछ नहीं बचा है। कैसे? गरीब बुढ़वा आदमी है, सब ब्याज पर टका उठा के खेती में लगाए। उसके बाद सब गिर गया। अभी ब्याज वाला हम घर चढ़ के पैसा मांगता है, कहाँ से हम पैसा देंगे? कुछ खेती नहीं बचा? कुछ मतलब नहीं सारा बचा। फसल बर्बाद हो गया? सब फसल बर्बाद हो गया। 2 एकड़ मकई लगाए थे, सब के सब सो गया बारिश के कारण, आंधी के कारण। हम गरीब, उसमें भी जमीन गिरवी लिए हुए थे। ऋण कर्ज ले करके खेती बाड़ी किए। सोचे आगे भविष्य के लिए बच्चे को शिक्षा देंगे, बच्चे को पढ़ाना भी है। सारी समस्या पे पानी फिर गया। अब सरकार हमें सहायता कहाँ तक दे सकता है, उनके ऊपर निर्भर करता है। जीने का अगर है मुझे तो सरकार हमें बस यही एक सहारा था। इन हालातों को देखकर तो यही कहा जा सकता है कि मौसम बेईमान है, किसान मायूस है और किस्मत नाराज है। अब इंतजार है तो प्रशासन द्वारा दी जाने वाली सहायता का। इस तबाही को लेकर कोढ़ा की विधायक कविता पासवान ने जिलाधिकारी आशुतोष द्विवेदी से फोन पर बात अवश्य की है, जिसमें जिलाधिकारी ने किसानों की क्षतिपूर्ति को लेकर आश्वासन भी दिया है। हाँ नमस्ते डीएम साहब। नमस्ते मैडम, कैसी हैं? नहीं ठीक है डीएम साहब। कल का जो आंधी और बारिश आया डीएम साहब, हम बोल के मैडम डीओ को अच्छा आपका आकलन करने और उस हिसाब से जहाँ जहाँ हुआ है विभाग में भेजने की तैयारी करें। आज असल में अधिकतर पीओ और वो भी इसमें ईद के लिए लाइन ऑर्डर ड्यूटी में नहीं तो दोपहर बाद तक खत्म हो जाएगा ईद का सब व्यवस्था। तो उसके बाद फिर आकलन शुक्रा करके मक्का में तो हो जाता है कि हाँ, खास करके हमारा क्षेत्र बहुत मक्का ही यही है, तो एक बार उसको मैंने हाँ पूरा किसान का मैंने इतना ये आ रहा है, फोन आ रहा है, सुबह से ही फोन आ रहा है। आप उनको बता दीजिए कि बात होगी और हम करवाएंगे, इसकी जांच करा करके एक्सेस करके भेजते हैं। जी बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। कटिहार का एक ऐसा हॉस्पिटल जिसमें 10 विशेषज्ञ डॉक्टरों द्वारा सभी तरह के रोगों का उच्च स्तरीय इलाज तो होता ही है, यहाँ 24/7 फुल हाईटेक आईसीयू की सुविधा भी उपलब्ध है। ममता नर्सिंग होम में मैक्स हॉस्पिटल दिल्ली के अनुभवी और AMU अलीगढ़ से प्रशिक्षण प्राप्त आईसीयू विशेषज्ञ डॉक्टर रजीउल्लाह सिद्दीकी और उनकी पूरी टीम 24/7 आईसीयू में रोगियों की विशेष देखभाल करती है। ममता नर्सिंग होम में आईसीयू में वेंटिलेटर और ऑक्सीजन सहित सभी आवश्यक उपकरणों की सहायता से डॉक्टर रजीउल्लाह सिद्दीकी और उनकी पूरी टीम रोगी की हर धड़कन और हर सांस पर नजर रखती है। ममता नर्सिंग होम में इलाज का खर्च भी दूसरे अस्पतालों से काफी कम है। अगर किसी रोगी का हाई ब्लड प्रेशर, अनकंट्रोल्ड शुगर, सांस फूलने और लकवा मारने जैसी है नाजुक स्थिति, पेट में जमा हो गया है पानी और फूल रहा है पेट, या फिर फेफड़ा, गुर्दा और लीवर हो गया हो फेल, तो हमारे विशेषज्ञ डॉक्टरों की टीम अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से
से आपके इलाज और सेवा के लिए 24/7 है तत्पर। विशेषज्ञ डॉक्टर एवं अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से सुसज्जित कटिहार का एकमात्र हॉस्पिटल ममता नर्सिंग होम, मनिया पुल के पश्चिम नियर सुर तुलसी कॉलेज, डेहरिया भट्टा, कटिहार।